केवल तेज दिमाग वाले ही बता पाएंगे। ये चटोरी वाले कुरकुरे के कलर को ध्यान से देखो, और ये पास्ता वाले कुरकुरे के कलर को ध्यान से देखो, और अब मोटू पतलू वाले कुरकुरे के कलर को भी ध्यान से देखो। और अब बताओ आपने कौन से चटोरी वाले कुरकुरे के कलर को देखा था? आपने इस वाले चटोरी वाले कुरकुरे के कलर को देखा था। जिनका सही था सिर्फ वही लाइक करेंगे। और अब बताओ आपने कौन से पास्ता वाले कुरकुरे के कलर को देखा था? आपने इस वाले पास्ता वाले कुरकुरे के कलर को देखा था। जिनका सही था सिर्फ वही सब्सक्राइब करेंगे। और अब कमेंट करके बताओ आपने कौन से मोटू पतलू वाले कुरकुरे के कलर को देखा था।